तो ये देखो भाई बटर डल गया है, ये मक्खन डल गया। ये कितने रुपए का आता है एक ऑमलेट? ये पूरा 100 रुपये। 100 रुपये का 2 अंडे का ऑमलेट बनता है विद ये बटर आप देख रहे हो। वाह, ये 100 रुपये की कीमत है, बट इट्स वर्थ इट। अगर आप टेस्ट करोगे तो आपको पता चल जाएगा कि कितनी वर्थ है इसकी। बहुत बढ़िया भाई, तो देख के मज़ा आ रहा है तो खाने में तो और भी मज़ा आएगा। ये डल गया जी ऑमलेट। भैया के गलत जगह ना भेजना मेरा बेटे। ना यूट्यूब पे करना बड़ा आदमी में, यूट्यूब पे जाएगा, फेसबुक पे जाएगा, आराम से बढ़िया। जो खाने का शौकीन है वो आएंगे। बिल्कुल ठीक है। जो फॉलो करते हैं सब खाने पीने के शौकीन है, वो आएंगे खाने के लिए। अब अंकल एक बात बताओ, नवरात्र शुरू होने वाले हैं, नवरात्र में भी बैठते हो? ये 10 दिन बंद रहेगी। 10 दिन दुकान बंद है। हर त्योहार में बंद रहती है ये। अच्छा, क्या बात है। ये देखो, ये देख रहे हो अंडा फुल रहा है। ये 2 ही अंडे हैं। इतना तो 4 अंडे का भी ना बने बन्नी। ये 6 का ना बने आपसे। लुक एट दिस गाइस, वाओ, ब्यूटी है ब्यूटी। और इसके बाद लगेगा हमारा ब्रेन मसाला। ब्रेड के साथ खाने में जो मज़ा है ना, वो नान, लच्छा पराठा या रोटी के साथ नहीं है। ब्रेड की चीज़ अलग ही आती है। ये आमलेट आप खा रहे हो, पूरे वर्ल्ड को बता देना भी आमलेट खाया मैंने। हाँ जी, ये तो आ गया। ये देखो जी ऑमलेट बन गया। मक्खन। हाँ चाचा, क्या लगाऊं? क्या बात है। आमलेट लगाऊं पहले? मैं 2 टंगड़ी दे दूँ। वो राजी ऑमलेट। अब ब्रेन लगा दो जल्दी, फिर एक साथ टेस्टिंग करेंगे हम। नहीं, अब पहले आमलेट टेस्ट करो, उसके बाद एक ही बार लगाते हैं ना, एक ही बार करते हैं हम। एक बार लगा दूँ? हाँ जी। लो, इसमें ब्रेन बनेगा। जी जी, क्या बात है। ये इसका फ्लेवर है। ये रोगन नहीं, फ्लेवर है इसका। फ्लेवर है। हाँ जी ना, तो ये भी कोई नहीं बना के खिला सकता आपको पूरी दिल्ली में। पूरी दिल्ली में। क्या अंकल जी को दिखा दे जो बना रहे हैं। ये रहे ये देखो, लो फोटो लेनी था। शुक्रिया जी। ये देख ले भाई, ये रहे मगज। इसकी कितने रुपए कीमत है एक प्लेट की? ये 350 रुपये। 350 रुपये। ये लो भाई, ये चला गया अंदर। लुक एट दिस। नहीं खाता है ब्रेन तो। स्पाइसी या मीडियम? स्पाइसी या मीडियम? ज़्यादा नहीं, मीडियम। हरी मिर्च मत डालना। हरी मिर्च यूज ही नहीं कर रहे। मज़ेदार। काली मिर्च, टमाटर, भाई वाह, देसी स्टाइल ना, देसी स्टाइल से कहते हैं, अमृतसरी स्टाइल, इसे कहते हैं अमृतसरी स्टाइल, है ना। बहुत बढ़िया। नमक डालने का स्टाइल अंकल, उल्टी करची पे। यस सर, कमती बैठ होगा तो निकल जाएगा। बहुत बढ़िया आमलेट बस खाली। तो आप भी यहाँ पर आओ, एंजॉय करो ऑमलेट और ब्रेन, और हमें ज़रूर बताना कि आपको कैसा लगा।